3521, morning class of the 23rd July 1968, clarification date 14th February 2021. प्रातः क्लास चल रहा था 23/7/1968 मंगलवार को पहली लाइन बात चल रही थी भक्ति मार्ग में दान पुण्य जप तप कितना करते हैं। The morning class of the 23rd July 1968 was going on. The topic being discussed in the first line on Tuesday was giving alms, performing noble deeds, chanting, intense meditation. So much is done in the path of bhakti. उसको कहते हैं भक्ति मार्ग। That is called the path of bhakti. जामा के अंदर इसकी नूद है भक्ति मार्ग की। The path of bhakti is fixed in this drama. फिर भी ऐसे ही होगा। It will happen again. को मैंने आगे भी समझाया था। किसने समझाया था? I explained this topic earlier too. Who explained it? सोल ने समझाया था। बच्ची ये भक्ति आदि करना ये सब रात है अज्ञान अंधकार की। The Supreme Soul explained it. Daughter, doing this bhakti and all is the night of the darkness of ignorance. संसार में बहुत धक्के खाने पड़ते हैं भगवान से मिलने के लिए। You have to suffer a lot of blows to meet God in this darkness. फिर भी भगवान से कोई मिलता ही नहीं। Even then, nobody meets him. तो भगवान स्वयं ना आवे तो मिलेंगे कैसे? Until he himself comes, how will you meet him? भगवान आते हैं तभी धपका खाने की दरकार नहीं रहती। There is no need to suffer blows when God comes. नहीं? No. क्योंकि मालूम पड़ जाता है कि बाबा कहाँ है। Because you come to know where is Baba. किस में परमानेंट रहता है, किस तन में प्रवेश किया है। In whom does he live permanently? In which body he has entered? तो इजी चले आते हो बाबा के पास। So you come to Baba easily. जिनको जिनको पता लगता जाता है कि ये मुकर्रर रथ है जहाँ बाप आकर के भक्ति मार्ग के बंधनों से छुड़ाते हैं। It is about those who come to know this is the permanent chariot in which the father comes and releases us from the bondage of the path of bhakti. बाबा के पास आते हैं कोई पूछता है कहाँ जाते हो? हम जाते हैं शिव बाबा के पास। You go to Baba and if someone asks where do you go, you say we go to Shiv Baba. शिव बाबा जिसे में प्रवेश करता है वो हमारा दादा है। The one in whom Shiv Baba enters is our dada. तो हम कहते हैं बाप दादा। So, we say, बाप दादा। एक के जाते हो या दो के पास? Do you go to the one or two? दो आत्माएं हैं, एक शरीरधारी और एक वो जिसका शरीर है से कनेक्शन नहीं रहता है। There are two souls. One is the bodily being and the other is the one who doesn't have any connection with the body.
लगाव नहीं है, he isn't attached to it. सुप्रीम सोल कहते हैं हेवनली गॉड फादर, द सुप्रीम सोल हु इज कॉल्ड हेवनली गॉड द फादर. तो हम दोनों आत्माओं के बच्चे हैं. So we are the children of both the souls. वो हमारे भी अद के बाप है. They are our unlimited fathers. तो ये बात गुप्त रहना और ही अच्छा है. So it is better for this to remain hidden. क्योंकि गुप्त रहेंगे तो कोई मनुष्य जान नहीं सकेंगे. Because if it remains hidden, no human being will be able to know. तुम्हारे सिवाय और कोई नहीं जान सकते. No one except you can come to know. कोई भी बाहर का मनुष्य नहीं जानेगा. No human being from the outside world will come to know. अगर तुम्हारे से भी जो बिछुड़ जाते हैं, माया उनको खा जाती है, हप कर जाती है. If some people are separated from you, if Maya eats them, swallows them. तो जब माया ने खा लिया तो वो भी कुछ है बाप के बारे में, हेवनली गॉड फादर के बारे में या मुकरर रथ के बारे में कुछ भी बता नहीं सकते. So when Maya has eaten them, even they can't say anything about the father, heavenly god the father or the permanent chariot. फिर तो वो भी कहते रहेंगे, हाँ हम जाते थे. Then even they will keep saying, yes we used to go there. हम तो देखने के लिए जाते थे यहाँ क्या है. But we used to go there to see what it is. अरे वहाँ सब गपोड़े ही गपोड़े. अरे there are only baseless remarks there. ऐसे कहने लग पड़ते हैं, समझा ना. They start saying that. Understood, thank you. फिर वो माया ऐसे नागुस्वार कर देती है जो बात मत पूछो. Then Maya attacks them in such a way that don't ask about it. तभी शास्त्र में गाया हुआ है कि हाथी रूपी महारथी को माया रूपी ग्रह ने खा लिया. It is then that it is sung in the scriptures that the crocodile like Maya ate the great warrior like elephant. अब ये शास्त्र में गायन तो है ना बच्ची, कहाँ का गायन है. Now it is praised in the scriptures daughter, isn't it? It is the praise of which time? ये गायन पूरे यादगार त्योहार ये सारे इसी संगम युग की यादगार है, जिस संगम युग को कहते हैं कलयुग का अंत और सतयुग का आदि का मिल. दिस प्रेज वर्शिप यादगार फेस्टिवल्स आर द यादगार ऑफ दिस कॉन्फ्लुएंस एज इटसेल्फ व्हिच इज नोन एज द कॉन्फ्लुएंस ऑफ द एंड ऑफ द आयरन एज एंड द बिगनिंग ऑफ द गोल्डन एज. ये जो पुरानी दुनिया जो हो करके गई है भक्ति मार्ग की शूटिंग पीरियड में संगम युग में, उसका फिर गायन होता है कि भाई माया रूपी ग्रह ने गज रूपी महारथी को हप कर लिया. This old world of the path of bhakti that has passed in the shooting period in the confluence age is praised. The crocodile like Maya gulped down the great warrior like elephant. तो फिर बेहद का बाप बैठ करके बच्चों को समझाते हैं. So the unlimited father sits and explains to the unlimited children.
बेहद का बाप मना मनुष्यों का बाप नहीं, मनुष्य आत्माओं का नहीं। The unlimited father doesn't mean the father of the human beings, the human souls. सिर्फ आत्मिक स्थिति में रहने वाले बच्चों का बाप। He is the father of only the ones who stay in the soul conscious stage. वो ही समझाते हैं। It is he alone who explains. और जो बच्चे हैं आत्मिक स्थिति में टिकने वाले, देवान से परे जाने वाले, वो ही समझते हैं। And only the children who stabilize in the soul conscious stage, who go beyond body consciousness, understand. कि बरोबर जैसे बाप समझाते हैं वैसे ही है। Indeed, it is the way the father explains. भाई अच्छे अच्छे महारथियों को भी माया हप कर लेती है। माया गल्प्स डाउन इवन वेरी गुड वॉरियर्स। साधारण को तो हप कर ही लेती है। शी डज गल्प डाउन द ऑर्डिनरी वॉरियर्स। और उन मायावियों का तो धर्म है। जो चंबे में आ जाते माया के। And it is the duty of the Mayavis, the ones who come in the clutches of Maya. में आ जाते माया के। बहुत हैं जो बाबा को लिखते हैं, बाबा अपनी माया को अपने पास रखो। There are many who write to Baba. Baba, keep your Maya with you. अरे बाबा के माँ है, बाबा कोई माया को अपने पास रखते हैं? अरे does Baba keep Maya with him? है? अपने पास तो नहीं रखते ना? He doesn't keep her with him, does he? हाँ बेटी है तो बेटी तो बाप के घर में आवेगी ना। Yes, she is the daughter. So the daughter will certainly come to the father's house. नहीं हाँ। No, yes. तो मैं लिखता हूँ, हमारी माया थोड़ी ही है। So I write to them, Maya isn't mine. है? वो माया बेटी है तो वो तो बेटी को किसी को दी जाती है ना, दान की जाती है ना, तो वो तो मैंने दे चुकी, जो दे दिया वो मेरी थोड़ी ही रही। माया इज द डॉटर, सो अ डॉटर इज सर्टेनली गिवन अवे, डोनेटेड टू समवन एल्स, इजंट शी? सो आई हैव गिवन हर अवे, व्हेन आई हैव गिवन हर अवे टू समवन, शी इजंट माइन एनी मोर। बाकी ऐसे थोड़े ही है कि बेटी को घर में नहीं घुसने देंगे, नहीं घुसने देंगे। हाँ बट इट इजंट दैट आई वोंट अलाउ द डॉटर टू एंटर द हाउस। नो, वोंट आई लेट हर एंटर? स्टूडेंट रिप्लाइज, यस। तो हमारी माया नहीं है जो मेरी ही आज्ञा मानेगी। सो माया इजंट माइन, so that she will obey only me. मेरी आज्ञा नहीं मानेगी तो किसकी मानेगी? When she doesn't obey my orders, whose orders will she obey? है? अरे अपने पति की मानेगी ये कि मेरी आज्ञा मानेगी? अरे will she obey the orders of her husband or will she obey me? हाँ? तो जिसको अर्पण की हुई है वो उसे के कंट्रोल में चलेगी? Student replies, yes. So she will work under the control of the one to whom I have donated her. नहीं, हाँ? No, student replies, yes. तो वो उनका पार्ट है, किनका? So that is their part, whose? उनका कहके बहुवचन क्यों कर दिया? Why was it made plural, saying their? मैंने माया का और माया क्यों चलाने वाला जो भी है माया भी रावण,
उनका पार्ट है. इट मीन्स दैट माया एंड हूएवर कंट्रोल्स हर द इलूसिव रावण इट इज देयर पार्ट. बाकी ऐसे नहीं है कि माया रावण कोई हमारा है. एज फॉर द रेस्ट इट इजंट दैट माया रावण इज माइन. वो हमारा नहीं है, हमारा थोड़े ही है. He isn't mine. He certainly isn't mine. हाँ, रावण अपने राज्य में राज्य करते हैं. Yes, रावण rules in his kingdom. और हम अपना राज्य स्थापन करते हैं. And we establish our kingdom. हम क्यों कहा? We? Why is it said we? मैं क्यों नहीं कहा? Why isn't it said I? है? कारण? है? हम कहा जाता है जो एक से ज्यादा हो तो हम. What is the reason? It is said we when there are more than one. और अकेला है तो कहेगा अपने को मैं. And if it is only one person, he will address himself as I. बाबा कहते हैं, मैं अर्थात मैं शिव की आत्मा ये राज्य स्थापन करता नहीं हूँ. बाबा says I, meaning I, the soul of Shiv, don't establish this kingdom. हाँ, मैं राज्य नहीं स्थापन करता हूँ. Yes. I don't establish the kingdom. मैं करता धरता नहीं हूँ. I am not the one who does anything. क्या? न मैं करता हूँ और न मैं मेरे को तो अकर्ता कहा जाता है. What? Neither do I act, nor do I. I am certainly called akarta. हाँ, जिस तन में प्रवेश करता हूँ, हाँ, और वो तन मेरे को याद करता है तो उसको पावर आ जाती है मेरी. Yes, the body which I enter, and if that bodily being remembers me, he gets my power. मेरे संग की रंग की पावर आती है ना. The power of my company goes in him, doesn't it? तो पावर आती है तो हम दोनों मिलकर के कहेंगे. So, when he gets power from me, we both will say it. समझाने वाले की आत्मा और समझने वाले की आत्मा, जिसने समझ लिया वो तो फिर किसके डायरेक्शन पर काम करेगा. The soul of the one who explains and the soul of the one who understands. On whose directions will the one who has understood work? जिसे समझा उसी के डायरेक्शन पर काम करेगा ना. He will definitely work on the directions of the one whom he understood, won't he? तो हम दोनों के लिए कहा कि हम अपना राज्य स्थापन करते हैं. So, it is said for both of us. We establish our kingdom. बाप क्या कहेगा? मेरे बच्चे का राज्य मेरा नहीं. What will a father say? Will he say, it is the kingdom of my son? It isn't mine. अरे, बच्चे का राज्य है तो बाप का है तो बच्चे का है. अरे, the kingdom of the son is the kingdom of the father, and the kingdom of the father is of the son. और ये सब कुछ परंपरा से चला चला आता है. And all this continues as a tradition. सारी परंपराएं दुनिया की कहाँ से शुरू होती हैं? अच्छी और बुरी. From where do all the good and bad traditions of the world start? है? ये पुरुषोत्तम संगम युग से ही शुरू होती हैं. They start from this elevated confluence age itself. अच्छी परंपराएं जो बाप की मत पर चलते हैं, वो निमित्त बनते हैं अच्छी परंपराओं के. है सुखदाई परंपराओं के. Those who walk on the directions of the father become instruments in establishing good traditions, the traditions that bring about joy. और जो अपनी मन मत पर या और मनुष्यों की मत पर चलते हैं, वो फिर खराब परंपराएं डाल देते हैं जिनसे दूसरों को दुख होता है.
and the ones who work on their own opinion or on the directions of the other human beings, they become instruments in establishing bad predictions, which give sorrow to others. तो अब तुम्हारी समझ में आ गया कि तुम्हारा दुश्मन कौन है? So now you have understood who is your enemy. है? वो माया, वो रावण तुम्हारा दुश्मन है. That Maya, that Ravan is your enemy. मेरे को भी कभी तुमने जलाया है क्या? Have you ever burnt me? है? अरे रावण को जलाते हैं के राम को जलाते हैं? अरे डू यू बर्न रावण और डू यू बर्न राम? राम को थोड़ी जलाते हैं. यस यू डोंट बर्न राम एट ऑल. वो त्रेता वाला राम नहीं? इट इज नॉट अबाउट दैट राम ऑफ द सिल्वर एज. पुरुषोत्तम संगम युग में वही राम की आत्मा आकर के जिसमें मैं प्रवेश करता हूँ, जिस मुकर्र रथधारी में, उसकी बात बताई कि उसको नहीं जलाते हैं. In the elevated confluence stage, that soul of Ram himself, the one, the permanent chariot whom I enter after coming, it is said about him that no one burns him. मैं तेरा दुश्मन थोड़े ही हूँ. किसने कहा? I am not your enemy. Who said that? Supreme Soul ने कहा, मैं तेरा दुश्मन थोड़े ही हूँ. The Supreme Soul said, I am not your enemy. तेरा माने किससे कहा? Who was addressed saying your? है? एक से कहा या दो चार से कहा? Was it said to one person or to two to four people? ब्रह्मा से कहा. अच्छा. Student replies, was it said to Brahma? अच्छा. हाँ, मुकर्रर रथधारी आत्मा से कहा, मैं तेरा दुश्मन थोड़े ही हूँ. Yes, it was said to the soul of the permanent chariot, I am certainly not your enemy. है? जो तुम कहते हो या कभी भक्ति मार्ग में कहते थे, हे भगवान अपनी माया को अपने पास रखो. So that you say, or you used to say in the path of bhakti, ओ गॉड कीप योर माया विथ यू. तो मैं थोड़े ही दुश्मन हूँ. हाँ, जो मेरे को जलाओगे. सो आई एम सर्टनली नॉट योर एनिमी सो दैट यू विल बर्न मी. नहीं, और जानते हुए अच्छी तरह से. नो एंड यू नो दिस वेरी वेल कि बरोबर हम रावण जो दुश्मन है हमारा, उनको हर बरस हम जलाते आए. Certainly, Ravan, who is our enemy, we have been burning him every year. ये किसने कहा? ये किसने कहा? हम रावण जो दुश्मन है उनको हर बरस हम जलाते आए. Who said that? Who said we have been burning Ravan, who is our enemy, every year? हम माने कौन? We means who? है? ब्रह्मा बाबा और मुकर्रर रथधारी राम की आत्मा. Student replies, yes, ब्रह्मा बाबा and the permanent chariot, the soul of Ram. उन्होंने बोला कि हम जलाते आए हैं. किसा कहा? They said, we have been burning him. Where? भक्ति मार्ग में जलाते आए, वर्ष वर्ष जलाते. In the path of bhakti, we have been burning him every year. क्यों जलाते हैं? है? अरे पीछे हमको लंका है. हाँ, वो लंका सोने की थी. Why do you burn him? अरे Earlier there was Lanka. It was made of gold. बहुत सोना था ना लंका में, तो वो सोना बहुत मिलेगा. There was a lot of gold in Lanka, wasn't there? So we will find a lot of gold there.
अगर रावण को जलाए देंगे तो संग सारा सोना, सारी जो सच्चाई सच्चाई अच्छी अच्छी आत्माओं की है, वो उसने रखी हुई है अपने कंट्रोल में, वो सब किसे मिल जाएंगी? इफ वी बर्न रावण, ऑल द गोल्ड, ऑल द ट्रुथफुलनेस ऑफ द गुड सोल्स दैट ही हैज केप्ट अंडर हिज कंट्रोल, हु विल गेट इट? है? हाँ, हमको मिल जाएगी। यस, वी विल गेट इट। और फिर हम सोने की दुनिया में चले जाएंगे। एंड देन वी विल गो टू द गोल्डन वर्ल्ड। क्या लंका में जितना सोना इकट्ठा हुआ पड़ा है वो सब हमारे पास आ जाएगा? वी विल गेट ऑल द गोल्ड दैट इज अमास्ट इन लंका। हम सोने की दुनिया में चले जाएंगे। वी विल गो टू द गोल्डन वर्ल्ड। तो कितनी देखो अंधश्रद्धा है भक्ति मार्ग में। सो लुक, देयर इज सो मच ऑफ ब्लाइंड फेथ इन द पाथ ऑफ भक्ति। रावण को जलाते हैं, जानते नहीं है क्यों रावण को जलाते हैं। दे बर्न रावण, बट दे डोंट नो व्हाई दे बर्न हिम। अभी तुम जानते जाते हो कि तुम भी जलाते थे। नाउ यू कम टू नो ग्रेजुअली दैट इवन यू यूज्ड टू बर्न हिम। ऐसे नहीं, दूसरे दूसरे भक्त भक्ति मार्ग में ढेर के ढेर भारत में रावण को जलाते थे। इट इज़न्ट दैट ओनली द अदर न्यूमरस डिवोटीज ऑफ द पाथ ऑफ भक्ति यूज्ड टू बर्न रावण इन भारत। और वो रामलीला देखने के लिए रावण को जलाता, जलाने का जो जश्न है वो देखने के लिए बहुत लोग जाते हैं। एंड मेनी पीपल गो टू वॉच रामलीला, मीनिंग द प्ले ऑफ द स्टोरी ऑफ राम, द फेस्टिवल ऑफ बर्निंग रावण। क्या जिस दिन वो यादगार मनाई जाती है ना, क्या दशहरा? व्हाट द डे ऑन विच द ओकेजन इज सेलिब्रेटेड, व्हाट दशहरा। तो उस दिन बहुत भीड़ भाड़ होती है। देयर इज अ लॉट ऑफ क्राउड ऑन दैट डे। बहुत जाते हैं देखने के लिए। Many people go to watch it. तब ये रावण को जलाते हैं। Then they burn this Ravan. है? वो भी कहाँ की यादगार? Of which time is that a yadgar of? यहाँ सच्चम सच्च है, जब सारी दुनिया को रुलाने वाला रावण उसको जलाया जाता है जी को, तो फिर बहुत भीड़ भाड़ हो जाती है। Here in reality, when Ravan who makes the whole world cry is burned, when his heart is burned, meaning wounded, a lot of crowd gathers. कितने भीड़ भाड़ हो जाती है जब रावण जलाया जाता है everlasting. How much crowd gathers when Ravan is burned forever? 500-700 crore सब सब इकट्ठे हो जाते हैं, भीड़ बहुत हो जाती है। देखो ऑल द 5-7 billion पीपल गैदर, देयर इज अ लॉट ऑफ क्राउड, लुक। तुम्हारी राजधानी दिल्ली में मानी जाती है ना, भारत की राजधानी। हाँ, और दिल्ली में भी कितना जलाते हैं और कितने जलाते हैं। Your capital, the capital of India, is believed to be in Delhi, isn't it? Yes. And they burn Ravan at large scale, even in Delhi. And many burn him. और सबसे जास्ती रामलीला और रावण का जलाना दशहरा कहाँ मनाया जाता है? Where is the Ramlila and the burning of Ravan, that is Dashahara, celebrated the most? Mysore में। It is celebrated in Mysore. उनका नाम ही है मैसूर। Their name itself is Mysore. क्या मैसूर माने? What? What does Mysore mean? सूर माने सूर्य, मैं माने मैं। सूर means the sun. मैं means I.
सबसे जास्ती रावण को कौन जलाने वाली आत्मा हुई? सो विच सोल बर्न्स रावण द मोस्ट? जो षष्ठी रूपी रंगमंच पर ज्ञान सूर्य विवस्वत का पार्ट बजाने वाली आत्मा है, जो शास्त्रों में भी प्रसिद्ध है। द सोल हु प्लेज द पार्ट ऑफ द सन ऑफ नॉलेज विवस्वत ऑन दिस स्टेज लाइक वर्ल्ड हु इज इवन प्रेज्ड इन द स्क्रिप्चर्स। हाँ, वो तो मैसूर वाला तो बहुत ही जलाता है। यस दैट रेसिडेंट ऑफ मैसूर बर्न्स रावण अ लॉट। वो लोग कोई ये बंदर बंदर बहुत बनाते हैं, बंदरों की सेना क्या? दोज पीपल मेक अ बिग आर्मी ऑफ मंकीज। व्हाट? हाँ, स्टूडेंट रिप्लाइज यस। और दूसरे जानवरों की क्यों नहीं बनाते? व्हाई डोंट दे मेक एन आर्मी ऑफ एनी अदर एनिमल? क्योंकि दूसरे जानवरों में इतने विकार नहीं होते हैं। बंदरों में तो सबसे जास्ती विकार। बिकॉज अदर एनिमल्स डोंट हैव सो मेनी वाइसेस एंड मंकीज हैव वाइसेस द मोस्ट। तो बंदरों की सेना बनाते हैं। सो दे मेक एन आर्मी ऑफ मंकीज। दिल्ली में भी बनाते होंगे। दे मस्ट बी मेकिंग इट इवन इन दिल्ली। क्या वो बंदरों की सेना ऐसे नहीं कि मैसूर में ही बनाते, दिल्ली में भी शहर शहर में रावण को जलाते हैं, और जलाने वाले बंदर ही होते हैं। व्हाट? इट इजंट दैट दे मेक दैट आर्मी ऑफ मंकीज ओनली इन मैसूर, इवन इन दिल्ली दे बर्न रावण इन एवरी सिटी एंड द वंस हु बर्न हिम आर मंकीज देमसेल्व्स। बंदरों में भी कोई बड़ा बंदर है कि नहीं? Is there a big monkey among the monkeys or not? कौन? वो बहुत जलाने का काम करता है लंका को। Who? He often does the task of burning Lanka. है? हनुमान। हाँ, वो सबके मान मर्तबे का रावण संप्रदाय का कि हम बड़े लंबे चौड़े हैं, हमने बड़ा संगठन दुनिया का इकट्ठा किया हुआ है, सब धर्म की आत्माएं उनके धर्म पिताएं और उनके फॉलोअर्स हमारे कंट्रोल में आ गए। हनुमान यस ही वांट्स द रिस्पेक्ट एंड ऑनर ऑफ एवरीवन ऑफ द वंस बिलोंगिंग टू द कम्युनिटी ऑफ रावण हु थिंक वी आर वेरी टॉल एंड वेल बिल्ड being powerful. We have gathered a big gathering of the world. The souls of all the religions, their religious fathers and followers are under our control in the democratic rule. प्रजातंत्र राज्य में आ गए कि नहीं? सारी दुनिया में प्रजातंत्र राज्य फैल गया कि नहीं कलयुग के अंत में? Have they come under them or not? Has the democratic rule spread in the whole world at the end of the Iron Age or not? तो देखो, दिल्ली में तो बहुत बनाते हैं। So look, they would celebrate it on a large scale in Delhi. कोई नहीं देखा होगा दिल्ली में रामलीला ग्राउंड में। Someone might have seen it on the Ramlila ground in Delhi. बाबा ने कभी नहीं देखा है। कौन से बाबा ने नहीं देखा? बाबा has never seen it. Which Baba hasn't seen it? ब्रह्मा बाबा ने नहीं देखा, और कौन से बाबा ने देखा? ब्रह्मा बाबा hasn't seen it. And which Baba has seen it? ब्रह्मा बाबा ने नहीं देखा, जो टेम्पररी ब्रह्मा का चार मुख इकट्ठे दिखाए जाते हैं, संगठन की शक्ति ज्यादा है ना उसमें। ब्रह्मा बाबा didn't see it. The four heads of the temporary Brahma that are shown together. He has more power of gathering, doesn't he? सहन शक्ति के आधार पर अम्मा का पार्ट बजाया नाम, इसीलिए रखा हुआ ब्रह्म माने बड़ी माँ माने माँ। He played the part of the mother on the basis of the power of tolerance. That is why he is named Brahma means elder and Ma means the mother. तो सब माताओं को इकट्ठा कर लिया, जो मुखिया मुखिया माताएं हैं, और वो शास्त्रों में
चित्रों में चार मुख वाला ब्रह्मा दिखाई दिया। So he gathered all the main mothers, and so the four-faced Brahma is shown in the scriptures and the pictures. तो वो कहते हैं हमने कभी नहीं देखा। So he says, I have never seen it. तो बाकी दिल्ली वालों ने देखा होगा क्या? As for the rest, the people of Delhi might have seen it. What? दिल्ली वाले कौन है? दिल्ली वाले? The people of Delhi. Who are the people of Delhi? जिन्होंने दिल्ली में राज्य किया है वो सब दिल्ली वाले हुए ना? All those who have ruled over Delhi are the people of Delhi, aren't they? और अत्याचार भी किया है दिल्ली में कि नहीं? खून खराबा किया है कि नहीं? And have they committed tyranny in Delhi or not? Have they created bloodshed or not? लेकिन बड़े से बड़ा दिल्ली वाला कौन हुआ जिसने दिल्ली को बहुत सजाया? Yes, but who was the greatest king of Delhi who decorated Delhi a lot? कोई हुआ कि नहीं हुआ? Was there anyone or not? है? पृथ्वीराज ने तो दिल्ली जो है वहाँ बसाई है। स्टूडेंट रिप्लाइज, पृथ्वीराज हैज सेटल्ड दिल्ली देयर। सजाई की किसने? हु डेकोरेटेड इट? सबसे जास्ती सजावट की शाहजहां। शाहजहां डेकोरेटेड इट द मोस्ट। नाम क्या रख दिया? सारे जहान का, सारी दुनिया का शाह। What was he named? The emperor, meaning Shah, of the whole world, Jahan. तो बताया, तमाशा बहुत करते हैं रावण को जलाने का। So it was said, they make a lot of plays of burning Ravan. क्यों जलाते हैं? कब से जलाते आते हैं? सबसे जास्ती किसने जलाया? They don't understand. Why do we burn him? From when are we burning him? Who burnt him the most? है, ये समझ कुछ भी नहीं है। है समझ? नहीं है। Do they understand it? No. अब कोई सोचने की बात है, बंदरों की कोई सेना बन सकती है क्या? Now it is something to think about. Can an army of monkeys be formed? है? तो फिर किस बात की निशानी है बंदरों की सेना? Then what does the army of monkeys symbolize? किस बात की यादगार है? It is the yadgar of what? है? बहुत भिखारी होते हैं ना? हाँ, उनकी सेना है। Those who are very vicious, it is their army. पांच विकार बंदर में सबसे जास्ती होते हैं। All the five vices are present the most in a monkey. काम विकार देखो है, जो महल की अट्टालिका है उस पे बंदरिया को लेके बैठता है काम विकार भोगने के लिए। सब कोई देखे, हमें कोई चिंता नहीं। Look, they have such vice of lust. That the monkey sits on the top of a building with a female monkey to indulge in the vice of lust. It thinks, let everyone see. I am not bothered. है? हाँ। और जो षष्ठी रूपी वृक्ष है ना, उसकी एकदम चोटी पर चढ़ जाएगा, वहाँ काम विकार भोगेगा। And it will climb on top of the world tree and indulge in the vice of lust there. शर्म लिहाज कुछ भी नहीं। He doesn't have any shame. अरे कोई कुछ भी बोलता रहे तो बोलता रहे। अरे let someone say what he wants. तो देखो अब ऐसे बंदरों की सेना की बात है तो मनुष्यों की बात उन्होंने किसके ऊपर लगाई दी? भक्ति मार्ग जानवर बंदरों के ऊपर लगाई दी। So look. Now it is about such army of monkeys.
Actually, it is about the human beings. But about whom have they written in the Bhagavad Bhakti? They have written about the animal monkeys. अब तुम्हारा नाम देखो क्या है. Now look, what is your name? है? तुम्हारा नाम है शिव शक्ति सेना. क्या? Your name is Shiv Shakti Sena, meaning the army of the consorts of Shiv. Shakti also means power. What? Shiva ki Shakti Sena. The Shakti Sena of Shiv. Kya? Tum koi bandar ho kya? Are bandar nahi hai. Lekin bandaron jaise karma karne wali स्त्री चोले धारणी है तो जन्म जन्मांतर की पुरुष स्वभाव संस्कार वाली आत्मा है के स्त्री चोला के स्वभाव संस्कार वाली आत्मा. आर यू मंकीज? अरे यू आर इन मंकीज बट यू आर द फीमेल बॉडीली बींग्स हु परफॉर्म डीड्स लाइक मंकीज. आर यू द सोल्स विद द नेचर एंड संस्कार्स ऑफ अ मेल फॉर मेनी बर्थ्स और आर यू द सोल्स विद द नेचर एंड संस्कार्स ऑफ अ फीमेल? पुरुष स्वभाव संस्कार की आत्मा. यू आर द सोल्स विद द नेचर एंड संस्कार्स ऑफ अ मेल. तुमको कहा जाता है रुद्रमाला के मण के. यू आर डेफिनेटली कॉल्ड द बीड्स ऑफ द रुद्रमाला. है तो वो रुद्रमाला के मण के आत्मिक रूप धारण करने वाले हैं या कोई देह के रूप में देखने की बात है? सो Do the beads of the Rudramala assimilate the form of the soul or is it about seeing them in the form of the body? हाँ, बीज रूप आत्माएं हैं. Student replies, yes, they are the seed form souls. उनकी यादगार है रुद्राक्ष. Their yadgar is in the form of Rudraksh. रुद्राक्ष के जो वो मणके होते हैं ना वो बीज कितना कड़क होता है. The beads of Rudraksh. That seed is very hard. बहुत कड़क स्वभाव संस्कार है. सारे विकार खोद खोद के जबरदस्ती जैसे भरे हुए. Their nature and संस्कार्स are very hard. It is like all the vices are forcefully filled in them in great measure. है 63 जन्मों में. For 63 births. तो कहाँ तुम्हारा नाम शिव शक्ति सेना. हाँ और वहां उन्होंने डाल दिया बंदर की सेना. सो योर नेम इज शिव शक्ति सेना एंड देयर दे हैव नेम्ड इट द आर्मी ऑफ मंकीज. और तुम तो बरोबर समझते हो. हाँ बरोबर के हम ही थे है बंदरों के रूप में पार्ट बजाने वाले. एंड यू अंडरस्टैंड वेरी वेल That we ourselves were the ones who played a part in the form of monkeys. कब? कलयुग के अंत की शूटिंग में, है ना? When? In the end of the shooting of the Iron Age, weren't you? कौन सा युग कहा जाता है? पुरुषोत्तम संगम युग. Which age is it called? In the elevated confluence age. परंतु अभी तो शिव बाबा की हम शक्ति सेना है तेरे की नहीं. But now we are the शक्ति सेना of शिव बाबा. किसकी सेना है अभी? अभी तो हम शिव बाबा की शक्ति सेना है. Whose army are we now? Now we are the शक्ति सेना of शिव बाबा. हम कोई बंदर जानवर की बात नहीं है. We aren't. It isn't about the animal monkeys. हाँ, शिव बाबा से हम शक्ति लेते हैं. Yes, we take power, meaning शक्ति, from शिव बाबा. काय की शक्ति? What power do we take? रावण संप्रदाय को जलाने की शक्ति लेते हैं. We take the power to burn the community of Ravan. किस लिए लेते हैं? Why do we take it? कि रावण पर जीत पे. So that we may gain victory over Ravan. और जीत पहने और जीत पहन करके विजय पाए. So that we
यू मे गेन विक्ट्री ओवर हिम एंड विल। इसलिए बाबा कहते हैं बच्चे तुम्हारा जन्म सिद्ध अधिकार है। दैट इज व्हाई बाबा सेज चाइल्ड इट्स योर बर्थ राइट। तुम्हारी जीत जरूर होनी है। यू आर सर्टनली गोइंग टू बिकम विक्टोरियस। क्या आखिरी जीत तुम्हारी होनी है। व्हाट द अल्टीमेट विक्ट्री विल बी योर्स। तो ये बिल्कुल कॉमन बात है समझने की। यस सो दिस इज अ वेरी कॉमन थिंग टू अंडरस्टैंड। जब कलयुग अंत होता है तो अनेक होते हैं। देयर आर मेनी एट द एंड ऑफ द आयरन एज। भारत तो जैसे कि होता ही नहीं है। इतने देश दुनिया में बढ़ जाते हैं, भारत तो जैसे ना के बराबर। इट इज एज इफ भारत डजंट एग्जिस्ट एट ऑल। सो मेनी कंट्रीज इंक्रीज इन द वर्ल्ड दैट भारत इज एज गुड एज नॉट देयर। बाकी होता जरूर है कि बिल्कुल नहीं होता है। बट इट सर्टनली एग्जिस्ट। इट इज नॉट दैट इट डजंट एग्जिस्ट एट ऑल। भारत में भी रावण का राज्य होता है। द किंगडम ऑफ रावण एग्जिस्ट इवन इन भारत। है प्रजातंत्र राज्य होता है कि नहीं, कि राजतंत्र चलता है। इज देयर अ डेमोक्रेटिक रूल और नॉट और इज देयर मोनार्की। राजा है तो सब मटिया मेट कर देते हैं। ऑल द किंग्स आर सर्टेनली डिस्ट्रॉयड। उनका प्रीवी पर्स भी बंद करवाई दिया प्रजातंत्र शासन ने। द डेमोक्रेटिक रूल इवन स्टॉप गिविंग देम प्रीवी पर्स। अंग्रेजों ने कम से कम प्रीवी पर्स तो दिया। द ब्रिटिश एटलीस्ट गेव देम द प्रीवी पर्स। है? उनके गुजारे के लिए, परिवार के चलाने के लिए कुछ तो देते थे। They used to give them at least something to sustain themselves and their family. और ये प्रजातंत्र गवर्नमेंट ने क्या किया? And what did this democratic government do? हाँ, इन्होंने सब खलास कर दिया। Yes, they finished everything. तो रावण राज्य भारत में होता जरूर है। So, the kingdom of Ravan certainly exists in Bharat. परंतु नाम वाम सब बदल जाते हैं। But all the names and so on change. क्या राजतंत्र की जगह कौन सा तंत्र हो जाता है? What? Which rule becomes prevalent instead of monarchy? सारे भारत में प्रजातंत्र राज्य हो जाता है। ओम शांति। The democratic rule becomes prevalent in the whole Bharat. Om Shanti.